हेलो फ्रेंड, वेलकम है आपका एक बार फिर से मॉडर्न विलेज लाइफ में। तो सर्दियों का मौसम चल रहा है। सभी लोग सर्दी खांसी नज़ला जुकाम बुखार बदन दर्द से परेशान हैं। तो चलिए इसके लिए बनाते हैं अदरक का हलवा। तो हमने 150 ग्राम अदरक लिए हैं। ये अदरक का नया फसल है, क्योंकि इसे जब तोड़ेंगे तो इसमें से बिल्कुल रेशा नहीं निकलेगा। थोड़े दिन और बीत जाएंगे तो फिर रेशा आने लगेगा। हलवा बनाने के लिए हमें इसी तरीके का अदरक चाहिए। चाकू की सहायता से अदरक को छील लेंगे। अदरक की तासीर गर्म होती है, तो इसका इस्तेमाल सर्दियों में ज़्यादा करना चाहिए। छीलने के बाद धो लिया है और अब बारीक टुकड़ों में काट लेंगे। अदरक से सैकड़ों बीमारियों का इलाज होता है। ये कट चुका है और अब इसे मिक्सर में डालेंगे और थोड़ा पानी डालकर बारीक पेस्ट पीस लेंगे। बदन में दर्द हो, बुखार हो या कोलेस्ट्रॉल कम करना हो तो ये काफ़ी कारगर साबित होता है। ये पीस चुका है। हमें 3 टेबल स्पून अदरक का इस्तेमाल करना है और आटे का भी इस्तेमाल करना है 3 टेबल स्पून। तो हम यहाँ पे जौ लिए हैं, यानी जौ का आटा हमें इस्तेमाल करेंगे। जौ यानी ओट। शहरों में ओट तो काफ़ी फेमस है, जो फ्लैटन ओट पैकेट में मिलते हैं, लोग उसे बनाकर खाते हैं। ये हमने इसे धोकर सुखाकर आटे के जैसा पिसवा लिया है मिल में और ये तैयार है। अब इसे छानेंगे जिससे कि मोटा मोटा जो हस्क है वो निकल जाए। ये भी काफ़ी हेल्दी फूड माना जाता है और है भी ये हेल्दी। इसमें अभी भी बहुत सारा हस्क है। जब हमें रोटी बनाना होता है तो और भी बारीक छन्नी से 2 बार और छान लेते हैं। शुगर वालों को ये काफ़ी फ़ायदा करता है और बैड कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है। इसमें काफ़ी ज़्यादा फाइबर भी होता है। तो इसे बनाने के लिए हम मिला जुला मेवा जात लेंगे। आपके पास जो भी मौजूद है आप ले सकते हैं। हमने चिरौंजी ली है, किशमिश लिया है, सूखा नारियल और सूखा खजूर यानी छुहारा मिला जुला लिया है। मात्रा भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। मिला जुला गरम मसाला लिया है बघार के लिए, देसी घी और यहाँ अदरक पिसा हुआ है। 1/2 लीटर दूध लिया है नीम गर्म और 150 ग्राम गुड़। एक कढ़ाई में 3 टेबल स्पून देसी घी डाला है। बघार के आइटम जो भी हैं, लौंग और इलायची को डाला है। चटकने के बाद 3 टेबल स्पून भरकर अदरक को डाल दिया है, पिसे हुए अदरक को, और इसे बिल्कुल मीडियम आंच में भूनते जाएंगे तब तक जब तक कि पानी पूरी तरीके से सूख ना जाए। पानी सूख चुका है तो हम मेवा जात को डाल देंगे। और सिर्फ अदरक को हमने 6 मिनट तक भुना था और मेवा जात को डालकर 3.5 से 4 मिनट तक और भून लेंगे। तो 4 मिनट हो चुके हैं। तो अब इसमें 3 टेबल स्पून भरकर जौ का आटा को डालेंगे और मीडियम आंच पर चलाते हुए इसे भूनते जाएंगे। कुछ इस तरीके से इसे दबाते हुए भूनना है ताकि कोई गुठलियाँ न रह जाए। तीन टेबल स्पून अदरक का पेस्ट था और 3 टेबल स्पून ही जौ का आटा डाला। आप चाहे तो चावल का आटा भी डाल सकते हैं या गेहूं का भी आटा डाल सकते हैं। इसे तब तक भूनना है जब तक कि ये भुरभुरी ना हो जाए। ये लगभग अब हो चुका है और कलर भी ब्राउन हो गया है। तो इसमें अब दूध मिलाते हैं।
जो पहले से ही गर्म है। दूध को डालते जाना है और हलवा को चलाते जाना है। थोड़ा पानी मिलाकर डाल देंगे और आधा कप पानी डाला है। इसे अब लगातार चलाते जाएंगे मीडियम आंच पर ही। हलवा को लास्ट तक हम मीडियम आंच में ही पकाएंगे। ये गाढ़ा होता हुआ जा रहा है, काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। तो इस स्टेज पे 1 टीस्पून भरकर हमने घी और डाल दिया है। ये काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो गया है और घी छूटने लगा है। तो अब डालेंगे गुड़ को और इसे भी अच्छी तरीके से मिलाएंगे पिघलने तक। और पिघलने के बाद 2 मिनट और भूनेंगे, थोड़ा टाइट होने के लिए। पिघल चुका है और हम 2 मिनट और भून लेते हैं। तो ये तैयार हो चुका है, हमने डिश आउट कर लिया है। ये काफ़ी हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। तो सर्दी के मौसम में आप इसे ज़रूर बनाएं।